डॉक्टर साहब, मेरा खांसी क्यों नहीं जा रहा है? 3-4 दिन से दवा लगातार ले रहा हूँ, फिर भी मेरा खांसी नहीं जा रहा है। अरे दारू पी ले दारू, तेरी खांसी चली जाएगी। अरे तुम डॉक्टर हो कि क्या हो? अरे दारू पीने से मेरी खांसी चली जाएगी? अबे दारू पीते पीते मेरे बाप का पूरा प्रॉपर्टी चला गया, सारा का सारा रुपया पैसा चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरी खांसी क्यों नहीं जाएगा बे?